हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल और आप देख आपका चलते हैं व्लॉग्स। तो हमने गाइस न्यू मशीन परचेज़ की है, देख सकते हैं आप। इसका नाम है व्हिर्लपूल वाइट मैजिक प्राइमर। तो ये फुली ऑटोमेटिक मशीन है गाइस, आप लोग देख सकते हैं। फुली ऑटोमेटिक है, देख सकते हैं। आपको इंटीरियर दिखाता हूँ, देखिए गाइस। और ये इसके कुछ बटन्स आपको स्टार्ट भी करके दिखा देता हूँ। तो देखना गाइस, ये ऑन, ये प्रोग्राम, और ये स्टार्ट स्टॉप, और ये वाटर लेवल। ऐसे बहुत से बटन्स हैं। ये मशीन हमें 15,000 रुपये की पड़ी है। बहुत ही कमाल मशीन है। मैं तो चाहता हूँ आप लीजिए। तो थैंक यू गाइस।